हेलो गाइस, क्या आपका भी एनवीआर या फिर डीवीआर करता है बार बार बीप की आवाज़? नमस्कार। अगर हाँ तो अगला 1 मिनट मुझे दे दीजिए, मैं आपको इसका कारण भी बताऊंगा और इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। मैं आपका दोस्त एंड होस्ट प्रखर और स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। हमारे पिछले वीडियो को देखकर एक फॉलोअर का डीएम मुझे रिसीव होता है कि सर मेरा जो कैमरा है वो बीप की आवाज़ कर रहा है। तो मैंने उसको सॉल्यूशन तो बताया ही, साथ में मैं सोचा क्यों ना इस पे एक वीडियो बनाया जाए। तो फिर मैंने अपना वीडियो बनाया और आपको बताऊंगा कि ये किन किन कारणों से जो अपना डीवीआर या फिर एनवीआर होता है उस पर बीप की आवाज़ हमें फेस करनी पड़ती है ना। कभी कभी होता है कि हर 1 मिनट में जो डीवीआर रहता है वो बीप की आवाज़ करता है। उसके 2 से 3 कारण होते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा और इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। सबसे पहला कारण होता है पावर अडोप्टर से प्रॉपर पावर न पहुंचना, है ना। कभी कभी होता है कि डीवीआर ज़्यादातर 1.5 एम्पियर या फिर 2 एम्पियर के पावर अडॉप्टर पे प्रॉपर वर्क करते हैं। अगर कभी हम उसको 1 एम्पियर का पावर अडॉप्टर से पावर सप्लाई देते हैं तो अपना डीवीआर तो काम करेगा, चालू रहेगा, अपने को दिखेंगे कैमरे लाइव हैं, पर वो हार्ड डिस्क को प्रॉपर सप्लाई न देने के कारण हार्ड डिस्क रिकॉर्डिंग करनी बंद कर देती है, जिसकी वजह से क्या होता है, बार बार बीप का साउंड क्रिएट होता है ना। तो इसके लिए क्या है ऑप्शन, 1.5 एम्पियर या फिर 2 एम्पियर का ही पावर अडॉप्टर यूज करें डीवीआर या फिर एनवीआर पे। दूसरा कारण होता है कभी कभी जो हमारी हार्ड डिस्क होती है वो अनलॉकेट हो जाती है। सीधा उसका कारण ये रहता है, जब हार्ड डिस्क अनलोकेट हो जाती है तो अगर आपके पास डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप है तो जो साटा टू यूएसबी केबल रहती है उसमें अपनी हार्ड ड्राइव को लगाइए। उसके बाद जो डिस्क मैनेजमेंट में जाके जहाँ पर आपकी हार्ड डिस्क अनलोकेट शो होगी उसको वापस से लोकेट कीजिए, वापस से आप एनवीआर पे लगाइए, आपकी रिकॉर्डिंग प्रॉपर चलेगी, बीप का साउंड आना पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। तीसरी कहानी ये होती है कि कभी कभी होता है एक समय के बाद हर किसी का एक मतलब लाइफ रहती है। कभी कभी जब हार्ड डिस्क की एक लाइफ पूरी खत्म हो जाती है तब भी ये प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है कि बीप का साउंड बार बार आता है ना। तो तीसरी कंडीशन में हमारे पास कोई रास्ता नहीं बचता, हमें हार्ड डिस्क को चेंज ही करना पड़ता है और दूसरी हार्ड डिस्क को डालना पड़ता है। मैंने आपको 3 कारण भी बताए, उनके सारे के सॉल्यूशन भी बताए, पर साथ ही साथ मैं आपको ये भी बोलूँगा कि आप खुद से कभी भी डीवीआर या फिर एनवीआर को खोल के इस प्रकार की चीज़ों को ना करें। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते और डीवीआर को खोल के या फिर एनवीआर को खोल के इस प्रकार की चीज़ों को करेंगे तो हो सकता है कि पूरी तरीके से आपका डीवीआर या फिर एनवीआर डैमेज हो जाए और वो काम करना बंद कर दे। इसके लिए आप सीसीटीवी इंजीनियर को कॉल कर सकते हैं और या फिर उनके गाइडेंस में ही इस प्रकार का काम करें। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया, हमारा कंटेंट पसंद आया तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, वीडियो को लाइक करिए और अगर आपकी भी कोई क्वेरी होती है तो हमें कमेंट पे राइट डाउन कीजिए या फिर आप हमें डीएम भी कर सकते हैं। थैंक यू।